महादी आप क्या लेके आए हो? कार लेके आए हो? ये कार तो नहीं है, इधर दिखाओ। ये तो गार्बेज ट्रक है। आप गार्बेज ट्रक लेके आए हो। बाबा ने आपको गार्बेज ट्रक क्यों लेके दिया है? बाबा ने क्लीनिंग करने का शौक है ना, बोलो। हाँ, क्लीनिंग कैसे करते हैं? क्यों लेके दिया इसको? क्योंकि हमेशा चूड़ों वाले काम करता है। आप चूड़ों वाले काम करते थे। देखो, कभी झाड़ू पकड़ लेता है, कभी ब्रश पकड़ लेता है। आप सफाई करते हो। इसके लिए बेहतरीन तोहफा है, तुम्हारा बर्थडे गिफ्ट है।